सर्दियों में एक समस्या हमें कॉमन देखने को मिलती है, कानों में दर्द होना, जिसके कारण सर में दर्द रहता है, चक्कर तक आते हैं और या फिर कानों में तरह तरह की आवाज़ें सुनाई देती हैं। तो ऐसे में क्या करना चाहिए? घर पे कोई भी तेल रखा है, चाहे तिल तेल है, सरसों का तेल है या बादाम तेल है, उसको हल्का गर्म करें। 2 कॉटन बॉल्स लें इस तरह से और उन कॉटन बॉल्स को तेल में डिप करें। तेल में डिप करना है। ये जो तेल मैं यूज़ कर रही हूँ ये शास्त्रों में वर्णित औषधीय तेल है, जो एक वैद्य के परामर्श के बाद ही आपको यूज़ करना चाहिए। तो इस कॉटन बॉल को कानों में आप रख सकते हैं, दूसरे कान में भी इसी तरह से रखें। उस तेल को आप नाक में भी 2-2 बूंदे डाल सकते हैं। सर पे तेल की मालिश करें, गर्दन में तेल की मालिश करें, क्योंकि सर्दियों में ठंडी हवाओं के कारण हमारे शरीर में वात दोष की वृद्धि हुई रहती है और ठंड नहीं लगने देनी है। नहाते समय खास ख्याल रखना है कि समस्या अगर ज़्यादा है तो सर पे पानी नहीं डालना है, उससे एकदम से वात दोष की वृद्धि होती है। इस मौसम में जितनी भी हरी सब्जियां हैं, सहीजन, मोरिंगा है, परवल है, करेला है, वो सब्जियां आप खा सकते हैं। सब्जियों का गर्म सूप आप पी सकते हैं, आपको पीना भी चाहिए। और स्टीमिंग ले सकते हैं, उससे भी वात जो दोष है वो नियंत्रण में रहेगा और आपकी जो भी समस्या है उसमें आपको फ़ायदा होगा। धन्यवाद।